अभी मैं बता रहा हूँ लूप एलोकेट कैसे करने का है, ठीक है। लूप एलोकेट करने के लिए आपको सबसे पहले मेनू में जाना है। मेनू में जाने के बाद टेस्ट इंजीनियरिंग में आप जाओगे, वहाँ पे यूज़र कोड आएगा। यूज़र कोड के बगल में एक बार और दबाओगे, उसके बाद लूप आएगा। लूप F1 पे क्लिक करो, उसके बाद एलोकेट करने के लिए देगा। एलोकेट करने के लिए आप एक बार और प्रेस करो, ओके। उसके बाद एलोकेट लूप बताएगा, लूप नंबर डालने का है। लूप नंबर डालो, यहाँ से इंटर करो, ओके। इंटर करोगे तुम्हारा लूप एलोकेट हो जाएगा। ये हनीवेल का जेंट पैनल है, ओके। हनीवेल जेंट में कैसे लूप एलोकेट करने का है वो एक तरीका था।